दोस्तों स्वागत है आपका रिव्यू करो में। आज हम रिव्यू करेंगे एक माइक्रोफ़ोन का जिसे मैंने अमेजन से ऑर्डर किया है और इसकी जो मुझे कॉस्ट पड़ी है वो है अराउंड 1385। काफ़ी सारे यूट्यूबर्स ने इसे रिकमेंड किया है, काफ़ी सारे लोगों ने इसकी जो मैंने रिव्यूज़ चेक किए थे तो काफ़ी लोगों ने इसे काफ़ी अच्छा बताया है। तो मैंने सोचा क्यों ना इसे ट्राई करते हैं और साथ ही आपके लिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो बॉक्स आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। इसमें बोया की कंपनी का नाम है, ब्रांडिंग है। बाकी जो इसकी जो सबसे ख़ास बात है वो ये है कि आप इस माइक्रोफ़ोन को स्मार्टफोन्स हो गया, आपका डीएसएलआर हो गया, आपका पीसी हो गया, आप इसे किसी भी डिवाइस के साथ कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं। बात करें बॉक्स कंटेंट की तो बॉक्स में आपको मिलता है माइक्रोफ़ोन के साथ आपको मिलता है इसमें एक क्लिप, बाकी एक बैटरी है, एक फोम विंड स्क्रीन है और एक एडेप्टर है। तो करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं बॉक्स में आपको क्या क्या मिलता है। और हमें इसमें मिलता है एक ये पेपर वर्क, इसमें उसकी पूरी डिटेल दी गई है, प्रोडक्ट की क्या क्या डिस्क्रिप्शन है, पूरा इसे कैसे यूज़ करना है, बैटरी वगैरह कैसे रिप्लेस करनी है, तो ये पूरी डिटेल दी गई है। ठीक है, इस साइड में रखते हैं। तो ये है हमारे पास मेन कंटेंट। ये हमारे पास एक रेक्सिन का पाउच है जो प्राइस के हिसाब से ओके है, और इसके अंदर हमें मिलता है ये सामान। तो बस यही है इस पाउच के अंदर। पाउच की क्वालिटी ठीक ठाक है। पाउच ओके है। देखते हैं मेन कंटेंट में आपको मिलता है यहाँ पे ये कुछ एडेप्टर्स वगैरह, सबसे पहले इसमें आपको मिलता है ये क्लिप जिसे आप अपनी कॉलर वगैरह में यूज़ कर सकते हैं ताकि आपका जो माइक है वो आप इसे एज क्लोज टू माउथ लगा सकें। ठीक है, इसके बाद आपको मिलता है ये एक विंड स्क्रीन फोम। इसे लगाना ज़रूरी है। इसे लगाने के बाद जो भी साउंड्स जो एयर की साउंड्स जो आती हैं वो सब काफ़ी हद तक कम हो जाएंगी। ठीक है, इसके अलावा हमें इसमें मिलती है एक बैटरी। ये बैटरी जहाँ तक मुझे इन्फॉर्मेशन है, ये बैटरी आपको अगर आप यूज़ करते हैं नॉर्मल यूज़ तो आपको ये 6 महीने तक बैकअप दे देती है। और इसे आप चाहे तो मार्केट से दोबारा से ले भी सकते हैं, काफ़ी चीप बैटरी आती हैं ये। ठीक है, ये हमारे पास एक एडेप्टर है। इसके अलावा ये है हमारे पास मेन केबल। काफ़ी लंबी केबल है एक्चुअली में, ये बहुत ही ज़्यादा लंबी केबल है। हमारे पास माइक्रोफोन, जो इस केबल की लेंथ है वो काफ़ी ज़्यादा है, आप देख सकते हैं। ये है हमारे पास जैक जिसे आप अपने डिवाइस में इंसर्ट करेंगे। ठीक है, इसके बाद हमारे पास ये आता है ऑन ऑफ का स्विच है यहाँ पे हमारे पास। ठीक है, इसे आप अपनी बेल्ट वगैरह में इंसर्ट करके हुक कर सकते हैं। ठीक है, बाकी यहाँ पे आप इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पे आप अपनी बैटरी वगैरह प्लेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस पॉइंट में आप अपनी बैटरी प्लेस करिए। ठीक है, और जो इसमें है ये है हमारे पास माइक्रोफोन। यहाँ पे आप अपनी विंड स्क्रीन सेटअप कीजिए और इसे यूज़ करिए। तो मैं इसे सेटअप करता हूँ और फिर हम इसका एक डेमो लेंगे इसे लगा के। तो इससे आपको फिर पता लग पाएगा कि इसकी ऑडियो क्वालिटी और जो नॉर्मल कैमरे की जो ऑडियो क्वालिटी है उसमें क्या डिफरेंस है। दोस्तों ये मैंने अपना माइक सेटअप कर लिया है। इसमें आप देखेंगे तो इसमें आपको यहाँ पे आपको ये प्लस माइनस का सिग्नल दिखाई देगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपको अपनी बैटरी इसके अकॉर्डिंग ही इंसर्ट करनी है। ठीक है, ये आपका बैटरी कंपार्टमेंट है। इसके अलावा आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको ये दिखेगा एक स्विच। तो अगर आप माइक को कैमरे से अटैच करते हैं तो आपको यहाँ पे इसे कैमरे मोड में डालना पड़ेगा। अगर ये आप इसे अपने स्मार्टफोन से अटैच करते हैं तो यहाँ पे इसे आपको स्मार्टफोन में करना पड़ेगा। ठीक है,
केबल की लेंथ काफ़ी ज़्यादा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसे आप भूल के भी पूरा मत ओपन कीजिएगा, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा उलझ जाती है, जिसे आप फिर सुलझा भी नहीं सकते हैं। ठीक है, और ये है इसका, ये जो जैक है 3.5 mm जैक है। इस जैक के थ्रू आप इसे अपने कैमरा से हो गया, आप चाहे तो इसे अपने लैपटॉप से अटैच कर सकते हैं, या आप अपने से किसी DSLR कैमरा से अटैच कर सकते हैं। साथ ही हमें मिलता है एक और अडेप्टर, ये आप देख सकते हैं। ये अडेप्टर बेसिकली आपका डीजेस वगैरह में यूज़ होता है। तो आप अपने माइक्रोफोन को इस 3.5 mm जैक को इस अडेप्टर में ऐड करिए, और इसके थ्रू अब आप इसे और भी बहुत सारे डिवाइसेस में यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, और जो इसका जो माइक्रोफोन है, ये इसका माइक्रोफोन है। इसमें मैंने ये विंड स्क्रीन ऐड कर दी है। ठीक है, ताकि जो एयर वगैरह की जो आवाज़ आती है विंड फ्लो की, वो आपकी काफ़ी हद तक कैंसिल हो जाएगी। साथ ही मैंने इसमें जो क्लिप आया था वो भी इसमें अटैच कर दिया है। ठीक है, तो अभी तक आप सुन रहे थे, वो आप सुन रहे थे इस वीडियो में कैमरा की इनबिल्ट आवाज़। इसके बाद मैं आपको सुनाऊंगा इस माइक्रोफोन का साउंड। ठीक है, क्योंकि ये जो कैमरा माइक्रोफोन है ये ओमनी डायरेक्शनल है, तो इसमें आपको ऐसा नहीं है कि आपको एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में बोलेंगे तभी आपकी आवाज़ जाएगी। आप किसी भी डायरेक्शन में मूव करके बोलिए, आपकी आवाज़ जो है वो ईजिली इसमें रिकॉर्ड हो जाएगी। ठीक है, एक और इसमें एक ख़ास बात है, आप अगर अमेज़न में देखेंगे मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस माइक्रोफोन का लिंक दे रहा हूँ, तो अगर आप उस लिंक में जाएंगे तो आप देखेंगे कि काफ़ी सारे यूज़र्स ने ये रिपोर्ट किया है कि माइक्रोफोन उनके डिवाइस के साथ चल नहीं रहा है। ठीक है, तो बेसिकली इसका रीज़न ये है कि जो कैमरास की जो डिफ़ॉल्ट ऐप्स आती है उसमें एक्सटर्नल माइक्रोफोन सपोर्ट नहीं करता है। वो कैमरा जो है वो आपको जो इंटरनल माइक्रोफोन आता है मोबाइल के साथ, केवल उसी को सपोर्ट करता है। तो अगर आप इस माइक्रोफोन को अपने कैमरा से अटैच करते हैं और आप देखते हैं कि आपकी साउंड रिकॉर्ड नहीं हो रही है, तो आपको एक अलग से ऐप इंस्टॉल करनी पड़ेगी। प्ले स्टोर में आप देखेंगे कि ओपन कैमरा करके एक ऐप आती है, मैं उस ऐप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। उस ऐप में अगर आप सेटिंग्स में जाएंगे, ऑडियो सेटिंग्स में, तो वहाँ पे आपको एक्सटर्नल माइक ऑन करना पड़ेगा, और उस ऐप के थ्रू अगर आप वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तब ये माइक्रोफोन आपका काम करेगा। ठीक है, तो इसमें इस माइक्रोफोन की कोई गलती नहीं है, ये बिल्कुल सही मैन्युफैक्चर्ड है। बस ये जो हमारी जो ऐप्स वगैरह है इसमें सॉफ्टवेयर का इशू है। ठीक है, तो अभी मैं इसे अपने कैमरा से अटैच कर रहा हूँ। इसके बाद जो आप नेक्स्ट जो साउंड सुनेंगे वो सुनेंगे इस माइक्रोफोन का। तो दोस्तों, अब जो आवाज़ आप सुन रहे हैं वो सुन रहे हैं एक्सटर्नल माइक्रोफोन की। मैंने उसे अपने कैमरा फ़ोन से कनेक्ट कर लिया है और मैंने इसे थोड़ा डिस्टेंस में रखा है। तो जो इसका जो मेन फ़ायदा है वो यही है कि इसकी जो केबल लेंथ है वो काफ़ी लंबी है। तो अगर आपका कैमरा काफ़ी डिस्टेंस में है तो भी आप उससे बड़े आराम से अपनी ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वॉइस क्वालिटी में अंतर आपको पता ही लग रहा होगा। तो बस बोया के M1 के रिव्यू में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में बेल आइकन दबाएं ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।